ये देखो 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 आंटी बिना देखे। सो गाइस आज हम बात करेंगे बैक फायर, मिस फायर और डी एक्सेलरेशन पॉप के बारे में। ओए कचरों में ऑफ रोडिंग करते हुए हम सोच रहे इंटरसेप्टर हमारी फट गई और ये है मॉन्स्टर पुरानी CBR 600 TTS देख रहा हूँ, कितनी खूबसूरत नंबर देखो। गुड मॉर्निंग गाइस, देख लो आज का माहौल देखो, बढ़िया ट्रैफिक ही ट्रैफिक। और ये देखो मौसम ऐसा हो गया एकदम दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। सो गाइस आज हम पंकज भाई के वर्कशॉप पे जा रहे हैं। सुपर बाइक मोटो क्लब के नाम से इनका वर्कशॉप है गुड़गांव ग्वाल पहाड़ी में। ये क्या है, इटालियन बाइक के स्पेशलिस्ट है। देखते हैं आज इनके वर्कशॉप चल के क्या क्या कौन कौन सी बाइक खड़ी है और पंकज भाई से भी आपको मुलाकात करवाते हैं। तो ये देखो, ये हमारे लक्की और हैप्पी हिमांशु भाई आज भी बैठे हुए अकेले, हमेशा गैंगस्टर की तरह बैठे रहेंगे यहाँ पे। इनको देखो डुकाटी इनकी डुकाटी ये रही, इसमें काम करवाना भी। तो अब हम निकल चुके हैं, वो देखो हिमांशु भाई अपनी डुकाटी पे और हम अपनी 390 पे पीछे करते हुए बढ़िया से। ये देखो निकली डुकाटी, खूबसूरत है भाई बाइक। इटालियंस है ना भाई, डिज़ाइन गॉड है, डिज़ाइन गॉड। क्या बाइक बनाते हैं, उनकी पैनिकाले देख लो डुकाटी की। इवन मोटो मोरिनी की बाइक्स आती है, बिमोटा की बाइक देख लो, और ये बेनेली की पुरानी बाइक्स देखो। अब तो बेनेली को चाइना ओन करती है तो डिज़ाइन थोड़ा बेकार हो गया। उनकी पुरानी इटालियन बाइक देखो, फ्यूचरिस्टिक बाइक्स, फ्यूचरिस्टिक्स। ये देखो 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 आंटी बिना देखे बाइक वाले जाए भाड़ में। ये देखो जंगलों से होते हुए, वादियों से बात करते हुए ओए ओए पैस की आँख धूल पे वादियों में मजे करते हुए जा रहा है भाई। ये कहाँ जा रहा है भाई, कितने चलिए मोरनी बन के। और छोटू क्या हाल है, रास्ता तो बंद है भाई, अगला वाला है। ओह शिट, ये तो धोखेबाजी हो गई हमारे साथ। अब मजा आ रहा है भाई, बहुत मजा आ रहा है भाई, बहुत मजा जान पे खेलते हुए चला रहे हम, क्योंकि हम है स्पेशल एजेंट KTM वाले और डुकाटी वाले। ओए शाबाश, ओए तेरी भैंस, ओ ओ ओ वादियों में कचरों में ऑफ रोडिंग करते हुए और पुराने GFR वाले रास्ते में आके बड़ा अच्छा सा लग रहा है। वैसे तो यहाँ पे आजकल बहुत स्पीड कैमरे लग गए, मैंने सुनने में आया। काफ़ी सालों बाद इस रोड पे आ रहा हूँ, इतना वाहियात मतलब मेरे कहने में खूबसूरत लग रहा है। अरे भाई हम सोच रहे इंटरसेप्टर हमारी फट गई और ये देख लो भाई स्पीड वाला ये लकड़ी डाल रहे गाड़ी के, और हम सोच रहे इंटरसेप्टर हमने स्पीड कम कर ली। बेइज्जती हो गई भाई, ऐसे चलान कट रहे हैं भाई वहाँ उस तरफ। मेरा तो धड़कनें तेज हो गई थी वहाँ गाड़ी खड़ी देख के, और पता चला लकड़ी कट्टा बीनने वाली इको थी वो। आज इतने दिनों बाद कॉर्नर करके, नी डाउन नहीं किया, कॉर्नर करके बड़ा मज़ा आया। सो गाइस अब पहुंच गए हम सुपर बाइक मोटो क्लब पंकज भाई के वर्कशॉप पे। ये देखो कितनी बढ़िया बढ़िया बाइकें खड़ी है बाहर। ये मोटोक्रॉस बाइक एक्सपल्स इम्पल्स को बना रखा है, और ये अपनी स्क्रैम्बलर आ गई है। ये अपने पंकज भाई, ये बड़े मुस्कुरा रहे हो। ये है मॉन्स्टर पुरानी CBR 600, मल्टीस्ट्राडा, टियावेल, मॉन्स्टर, हार्ले 750। ये मेरे ख्याल से वो है ट्राइम बॉबर, निंजा 650 नहीं निंजा 1000 पुरानी वाली, टोकाटिस हाइपर स्पोर्ट्स, मॉन्स्टर। ये अब पंकज भाई इनको गिफ्ट कर रहे हैं हिमांशु भाई को। वो देखो कितनी मुस्कुराहट आ रही है खुशी के मारे, देखो। मैं बता रहा हूँ ना, ये इटालियन बाइक्स के ना किंग है ये, जिस बाइक को छू देना वो ख़राब नहीं हो सकती।
सो गाइस देखो, ये है अपने सिंटर्ड ब्रेक पैड जो मैं बता रहा था। इसमें आपने स्टील वायर और रेजिन और जो ऑर्गेनिक, देखो ये पूरा का पूरा स्टील का बनाया हुआ है, देखा। और ये सारे सिंटर्ड ब्रेक पैड्स हैं। ये देखो मेटल पार्ट्स ज़्यादा है इसमें। बाकी ये जो वेसरा के ब्रेक पैड्स हैं, ये है सिरेमिक ब्रेक पैड्स। तो ये सिरेमिक को इन्फ्यूज़ करके बनता है ये, और थोड़ा नॉइस कम करता है ये कंपेयर टू सिंटर्ड। जो ये अच्छे ऑयल होंगे ना, तो उसमें ये लाइसेंसिंग ज़रूर होती है। API का मतलब है अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट, और SP जो इनका एक ग्रेड होता है जब वो ऑयल को टेस्ट करते हैं। और JASOMA2 ये है जापानीज ऑटोमोटिव स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, और ये जो है कैटेगरी के हिसाब से MA1 MA2 करके ऑयल को वो देते हैं, स्टैंडर्ड देते हैं। 10W50 ये अपने KTM 390 में भी डलता है। तो नेक्स्ट ऑयल चेंज में ये ऑयल डाल के देखेंगे कैसा इसका परफॉर्मेंस है। सो गाइस, बाइक हो चुकी है वैसे, और ये देखो वर्सेस 1000 वर्सेस 650 की बड़ी बहन, और अपनी स्क्रैम्बलर भी हो चुकी है, सर्विस वगैरह हो गई इसकी। थ्रॉटल बॉडी में कुछ दिक्कत थी, उसमें थोड़ा ना दिल्ली में थोड़ी मिट्टी ज़्यादा है ना, उन्होंने पहले BMC का हाई परफॉर्मेंस कॉनिकल एयर फिल्टर डाल रखा था। परफॉर्मेंस एयर फिल्टर चाहे कितना भी हाई परफॉर्मेंस हो, अगर वो एयर ज़्यादा भेज रहा है इंजन के अंदर, तो वो कुछ पर्टिकुलर साइज़ के पार्टिकल्स को ही रोकेगा। और दिल्ली की धूल तो आपको पता ही है, वो OEM के एयर फिल्टर को पार कर जाती है, तो परफॉर्मेंस एयर फिल्टर का तो क्या ही हाल करेगी। तो उसकी वजह से इनका ना थोड़ा सा थ्रॉटल बॉडी क्लॉट हो गया था। अब हम जा रहे हैं ढाबे की तरफ रवाना। आज मैं पहली बार टाइकान GTS देख रहा हूँ, कितनी खूबसूरत है यार। ओहो, ओनर भी बड़ा खतरनाक सा लग रहा है। ओहो, नंबर देखो CHP 0440। मैं भी नंबर ही देख रहा था। ये देखो भाई, धुआं, बढ़िया बढ़िया धुआं। ओहो, बहुत ठंड हो रही है भाई। आज तो निकला जाए घर की तरफ। सो गाइस, ये देखो कितना बढ़िया कोहरा हो गया है, और घर की तरफ वापस जा रहे हैं हम। सो गाइस, आज हम बात करेंगे बैकफायर, मिसफायर और डी एक्सेलरेशन पॉप के बारे में। तो बैकफायर में होता क्या है, जब हमारी बाइक होती है, हम बहुत देर तक हाई रेव पे चलाते हैं, या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर एग्जॉस्ट पाइप में आ जाता है, तो आपका बैंड, एग्जॉस्ट का बैंड पाइप देखो रेड कलर का होने लग जाएगा, एकदम गर्म होके। तो क्या होता है कि जो अनबर्न फ्यूल होता है, वो हम जब एक्सेलरेट कर रहे होते हैं, तो अनबर्न फ्यूल उसमें जाके और हीटअप की वजह से वो जलना शुरू हो जाता है, तो आपके एग्जॉस्ट में से आग निकलती रहती है, तो वो बैकफायर होता है। अब ये जो बैकफायर जो हमारी स्टैंडर्ड बाइक्स होती है, जो हम स्ट्रीट यूज़ में यूज़ करते हैं, उसमें अगर ये हो, तो ये इसलिए होता है कि आपका फ्यूल एयर मिक्सचर अगर गाड़ी में सही नहीं है, या आपके इंजेक्टर में कोई दिक्कत है, तो ये दिक्कत आती है। बट जो रेस ट्रैक की बाइक होती है, ट्रैक बाइक्स होती है, उसमें ये लोग एयर फ्यूल मिक्सचर को इंक्रीज़ करके रखते हैं। उससे क्या होता है कि बहुत इंस्टेंट पावर ज़्यादा मिलती है आपको थ्रॉटल ब्लिप करने पे या थ्रॉटल देने पे। हमारे जो स्टैंडर्ड बाइक होते हैं, इनमें उसको एफिशिएंट बनाने के चक्कर उनकी एयर फ्यूल मिक्सचर को बहुत स्टैंडर्डली लो रखा जाता है कंपेयर टू रेस बाइक। रेस बाइक में थोड़ा ज़्यादा ही हम एयर फ्यूल मिक्सचर को इंक्रीज़ करके रखते हैं। तो कई बार क्या होता है कि आपने देखा होगा सुपर बाइक्स वगैरह जो ट्रैक पे बाइक भाग रही होती है, उनमें से फ्री फ्लो एग्जॉस्ट होने की वजह से भी उसमें से बैकफायर निकलता रहता है। अब बात करते हैं मिसफायर के बारे में। मिसफायर की कंडीशन इसकी एकदम उल्टी होती है। मिसफायर में क्या होता है कि आपके इग्निशन टाइम अगर गड़बड़ होगी, या आपके कॉइल में कोई दिक्कत, या आपके इग्निशन कॉइल में दिक्कत, या आपके HT कॉइल में कोई दिक्कत, तो ये मिसफायर होता है। मिसफायर क्या होता है कि आपके इग्निशन टाइम पे आपकी गाड़ी इग्नाइट नहीं कर पा रही फ्यूल को। तो उसमें क्या होता है कि कई बार आपको लगेगा कि गाड़ी चल रही है और दबा दबा सा फील होगा, आप एक्सेलरेट कर रहे हो और थोड़ा सा दब के आपकी गाड़ी एकदम झटके से पावर आती है। या कई बार क्या होता है कि आप थ्रॉटल दे रहे हो और गाड़ी बंद होने की कोशिश करिए और एकदम पटाखे छोड़ती है, तो वो मिसफायर होता है।
अब ये मिसफायर अगर बहुत ज़्यादा होता रहा तो आपके जो कैटलिटिक कन्वर्टर हो गए और आपके इंजन वॉल्स हो गए, हेड वगैरह हो गए, इसमें लीकेज और आपके इंजन के ख़राब होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं मिसफायर होने की वजह से। तो ये गाड़ी के लिए बहुत नुकसानदायक होता है। अब जो डीसेल पॉप जिसे कहते हैं, डी एक्सेलरेशन पॉप, ये होता है एकदम अपने बैकफायर का उल्टा। और जैसे मैंने ये थ्रॉटल दिया और मैंने इंजन एकदम एग्जॉस्ट का एकदम थ्रॉटल को बंद कर दिया, तो जो पिस्टन से जो अनबर्न फ्यूल, हल्का फुल्का फ्यूल है, वो एग्जॉस्ट के अंदर आता है। और क्योंकि अब टेम्परेचर तो एग्जॉस्ट के अंदर बढ़ गया है, तो वो एक पटाखा छोड़ता है और एक आग की छोटी सी लपट छोड़ती है। ये बैकफायर सिस्टम की तरह एकदम आग छोड़ती नहीं रहती बाइक के अंदर, एग्जॉस्ट के अंदर। तो आपने ज़्यादातर देखा होगा कि जैसे जो फ्री फ्लो एग्जॉस्ट होंगे, अब ये जो डी एक्सेलरेशन पॉप है आपको फ्री फ्लो सिस्टम में ज़्यादा देखने को मिलेगा। जब हम लोग गाड़ी एक्सेलरेट कर लेते हैं और उसके बाद हम एक्सेलरेटर को बंद कर देते हैं, तो पीछे से पट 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 करके छोटे छोटे पटाखे से फायर निकलती रहती है। वो डीसेल पॉप होता है, वो डी एक्सेलरेशन पे ही क्रिएट होता है। तो ये फ़र्क है बैकफायर डीसेल पे। ये आपकी गाड़ी में कोई नुकसान नहीं देता। हमारी जो सारी मॉडर्न बाइक्स है उसमें थोड़ा बहुत डीसेल पॉप होता ही है, आपको बहुत माइनर सुनाई देगा क्योंकि कैटलिटिक कन्वर्टर उस आवाज़ को दबा देता है। बट आप जब फ्री फ्लो एग्जॉस्ट लगाएंगे तो उसमें ये डीसेल पॉप बहुत ज़्यादा ही आपको अच्छे से सुनाई देगा। सो गाइस, मुझे बताइए आपका क्या रिव्यू है मेरे इस वीडियो के बारे में। कमेंट ज़रूर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, और मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू, राइड सेफ। फिर मिलते हैं अगली वीडियो पे। गुड बाय।